बात करवा जाती है टर्न ज़्यादा रहा है मेरे सम्मानित साथियों, ये महाराणा प्रताप चौक है और मैं बांदा डीएम से ये कहना चाहता हूँ कि कल भी इसी जगह पे एक गैया की मौत हो गई थी बिजली विभाग की लापरवाही की वजह से। इसके बावजूद भी बिजली विभाग का कोई भी अधिकारी अभी तक नहीं जगा, जिसकी वजह से दोबारा फिर एक गौ माता की मौत हो गई है। मैं डीएम बांदा से अनुरोध करना चाहता हूं कि तत्काल बिजली विभाग के अधिकारियों को निर्देशित करें कि किसी भी तरीके से पूरे जनपद में किसी भी गौ माता की मौत करंट से ना हो सके, इसलिए कि अब बारिश का मौसम आ चुका है और जगह जगह पे खंबे पे करंट उतर रहा है, जिसकी वजह से आए दिन मौतें हो रही हैं। इसलिए मैं बिजली विभाग के अधिकारियों से ये कहना चाहता हूं कि तत्काल ऐसे अधिकारियों पर अंकुश लगाएं और जहां जहां करंट उतर रहा है वहां पे सख्ती से निर्देशित करें जो भी संबंधित विभाग के अधिकारी हैं। उन अन्यथा की स्थिति में हम लोग बुंदेलखंड इंसाफ सेना के लोग एक बड़ा आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे गौ माता को लेकर।